स्वागत है आपका हमारी फर्स्ट पीसी बिल्ड वीडियो में। आज हम बनाने वाले हैं अपना पहला पीसी पीसी, बिल्ड वो भी 10,000 के टाइट बजट में जी हाँ आने वाला है गेमिंग, पीसी बिल्ड और इसमें आप अच्छी अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं। ये होने वाला है सकते हैं। एपीयू बेस्ड पीसी बिल्ड इसमें हमने यूज किया है एएमडी की तरफ से आने वाला एथलॉन सीरीज इसका 200। 100 जीई ये एपीयू है इसमें है बिग इसका 3 के इनबिल्ट बिल्ड ग्राफिक्स, आपको ये जीटीए 5 जैसे गेम्स आराम आराम से 30 30 FPS पे प्ले कर। देगा। ये तो जो आप गेम प्ले देख रहे हैं ये भी उस उसी एपीयू पर रिकॉर्ड किया गया है मतलब AMD एथलॉन 200 100 जीई पर। और आप देख सकते हैं काफी अच्छी स्मूथनेस आ रही है। और और बात आती आती है है हमारे मदरबोर्ड बोर्ड की और इस पीसी बिल्ड में मैंने चूज किया है गीगाबाइट की तरफ से से आने वाला A320 मदरबोर्ड ये काफी बेसिक से मदरबोर्ड है आपको और आराम से 1000 रुपीज में मिल जाएगा। इसमें 32 GB रैम लगा रखते हैं बट सकते। हम इसमें 4 GB रैम ही लगाएंगे क्योंकि हमारा बजट बहुत कम है। जो रैम हमने चूज की है वो आती है एक डाटा की तरफ से 66 मेगाहर्ट्ज वाली DDR 4 GB रैम। रैम ये DDR4 को 1800 में बहुत आसानी से मिल जाएगी कहीं भी ऑनलाइन स्टोर पर। भी अमेजोन पे भी आपको ये 1800 की ही मिलती है। ऑफलाइन ये ये आपको 1500 100 की भी मिल सकती है। हमारा एसएमपीएस आता है ज़ेब्रॉनिक्स की तरफ से 450 450 वॉट्स का, जो वो आपको कहीं भी 800 और 700 का मिल जाएगा। का अमेजोन पे भी 800 700 पर ही रहता है और और सेल में तो ये 600 का भी आराम से मिल आता है। 50 वाट की पावर सप्लाई हमारे सिस्टम के लिए मोर देन के रहने वाली है। अब बात आती है हमारे कैबिनेट की। तो कैबिनेट आप किसी भी लोकल स्टोर से 200 और 300 का आराम से ले ले सकते हो। हमारा पीसी हो हो गया है कंप्लीट लेट और ये को ये 5 जैसे गेम्स तो प्ले कर ही देगा। का कुछ भाई तो हम हमारे पबजी मोबाइल खेलना चाहते होंगे एमुलेटर पर तो वो भी में चलती है। है। For watching this video and subscribe the channel and like the video.